मैं हिंदी मीडियम से हूँ तो कल उसके लिए सिनॉप्सिस के लिए बात हो रही थी। प्लीज हाँ जी हाँ जी कट मैम, इस विषय पे बाद में हाँ बात जी करेंगे बेटा, पहले आज की कक्षा है, फिर एंड पे बात करेंगे। प्लीज ठीक है कंटिन्यू मैम, कक्षा स्टार्ट। ओके। गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद डीएनएचई 3 चैप्टर्स। ओके सो दिस डीएनएचई 3 द फर्स्ट चैप्टर इज अबाउट द कम्युनिटी सिस्टम। लाइक दिस डीएनएचई 3 विद द कम्युनिटी फूड एंड न्यूट्रिशन एंड समथिंग विद द कम्युनिटी प्रॉब्लम्स। Like we have to learn about the how to work in and how to work and live in the community system and what can be the different kind of the problems which can we can encounter. Like and the definition is the if we need the community education, so the community about we should know about the community, which is the prerequisite to know about the community, and then we can have the community education only. So therefore the basically we'll deal with the community educators, but in this chapter some of the few objectives which were written in your book, I can read them, that we will deal with this. They like develop good relations with the people in the community. So we are actually living in the community. We just need to understand only we are already living in the society. We are dealing with individuals, we are dealing with the group of individuals, we are dealing with much larger of the community, we are dealing with the city problems also, we are dealing and finally we are dealing with the problems which are coming across in the country too. So this is called so we need to understand about the community, like the group of the people living together in close surroundings. Like they are actually the community is like the people they are living close, but they are not talking to each other. This won't help. Okay, so this is not the community feature. Like when the people they live together and they are dependent upon each other for one and another thing. Like you live in some sector of the Chandigarh, like you are living in the residential area and you go to the market area and you people also there, so they are also belonging, they also belong to the community and they are running some shop and you are dependent of some your daily needs. And you go to that shop and you talk to that person. Without talking you can't come. You have to communicate with that person while you are living in a community, and you tell that you, yes, you are living here and there and you are the nearby the shop, and you obviously you go to the nearby shops only. So when you communicate with that person and you commute from your house to that shop and come back, this becomes one of the system. Like then you start going, you set up some repo of that with that person. Like after that, if you don't have money, like every time you go to purchase something you have to give money and then he'll give, but after some time you develop some repo, then he knows that where you live nearby in those area, and then he start giving you if you don't have money. Like this is also one kind of deal. Like he is giving you as a things, like when you need it on a credit too. So this is also one of the, like you are dependent on something. Otherwise you have money, you should have, I mean you were coming some person, yeah, and you were not having a money at that time, you go to that shop so that you need not to go to your house and pick the money and then you need to come back to that shop. So you can save your time. Like you have your repo, then you can explain your reason that you live in that particular society and that the person already knows you. Okay, then because he knows you, you people have developed a good rapport in the previous time, so he'll give you. Like this is also one of the feature of the society living with the cooperation. This I have given some very simple example. So this happens in our, not the money only, sometimes you need something else too. I mean when you have the functions or marriages in your houses, then you don't, if you don't have the big houses, then you need more space for the guests too. So you ask for the neighbors too, that please accommodate our guests for 1 or 2 days. Okay, then they do. This happens in the society, and sometimes you need something, like the persons came to your houses, like you have less beddings and all, or something else too, maybe
वेरी फ्यू थिंग्स, समथिंग वेरी कॉमन लाइक इन वेरी स्मॉल विलेजेस एंड ऑल, लाइक समथिंग्स व्हेन समथिंग इज फिनिशेस इन योर हाउसेस एंड देन यू गो टू योर नेबर्स, लाइक नेबर्स और द नियर बाय नेबर्स, सो यू कैन लिव विद द कॉपरेशन. आई मीन आई रियली वॉन्टेड टू मेक यू अंडरस्टैंड, या यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम, आई रियली वॉन्टेड टू से दैट विद द कॉपरेशन व्हेन यू आर इन नीड, ओके. And like you can just imagine the situation when you are in a need and you go to some person who is living nearby, and that person has that thing which for which you are in need, and he or she doesn't give you. I mean, like he or she is living nearby and you are in need, and maybe at some time he might be in need. Okay, so that thing comes in hand when you are living in some society. Sometimes he needs your help, sometimes you need his help or her help, okay. So this is a kind of cooperative environment in which you are living. So you really need to understand about the community. There are some rules, disciplines, some gestures, and some other words also you can use that which are really needed when you are living in a particular society. So in this chapter we will read about all this, like how to cooperate with the community workers and information about the community and the community recognized chief nutrition and the health and causative factors responsible. Like this is in detail, I'll let you know. Okay, what is the community? Now I have said that you need to understand about the community. So what is community? Community has been referred to as the stable, स्मॉल, एक ऑटोनॉमस, एक छोटी सी, एक लोगों का एक ग्रुप, ठीक है, बहुत थोड़े लोगों का ग्रुप, वहीं से शुरू हो जाती है आपकी कम्युनिटी. इफ द टू फैमिलीज स्टार्टेड लिविंग टुगेदर, देन दे हैव किड्स, देन दे देयर किड्स गेट मैरिड एंड दे आर अगेन दे गेट मैरिड, लाइक थोड़े थोड़े दो चार घरों से एक पूरा गांव बन जाता है, दैट बिकम्स अ सोसाइटी, और उसको एक कम्युनिटी कहते हैं. सो कम्युनिटी कुछ भी हो सकती है, ट्राइब्स की कम्युनिटी होती है, एंड अर्बन कम्युनिटीज होती हैं, रूरल कम्युनिटीज होती हैं, मार्केट कम्युनिटीज होती हैं, सेक्टर्स कम्युनिटीज होती हैं, एंड जब सेक्टर्स एंड मार्केट्स एंड मोर सेक्टर्स एंड मार्केट्स विल कंबाइन, देन एक सिटी होती है, वो एक कम्युनिटी होती है. व्हेन द सिटीज दे ज्वाइन, तब एक डिस्ट्रिक्ट, एक सोसाइटी बन जाती है या कम्युनिटी बन जाती है. व्हेन आई मीन क्या स्टेट्स कंबाइन होती है, देन एक कैपिटल एंड कंट्री एक सोसाइटी बन जाती है. सो द कम्युनिटी स्टार्ट्स फ्रॉम अ वेरी स्मॉलर ग्रुप ऑफ people and then it takes a shape of big and aapko pata hai ki if will grow, if the society or the community will grow, okay, I'm again after again and again using the word society, this is quite related with the community only, but I should use the word community because this whole chapter is dependent upon the community. And so when the community expands, okay, from very smaller to them, everybody can think about that the problem will arise and it becomes difficult to combat with that problems, and you have to actually really deal with those problems. Like when you are living with the family and the husband and wife, and it's a nuclear family, like two or three people, so jo unki problems hongi that take lesser time to solve, okay. Parents will solve the kids problem, and the kids, they give the emotional help to or emotional stability to the parents. But if you combine with the neighbors, I mean there are a four and five family, then there would be some problems, there could be some problems, some minor problems, some major problems between the neighbors, okay, emotional, physical, mental, whatever, any kind of a problem, okay. And when they need something, might the other persons, they might not give, then also the problems will raise. Like these are kind of a minor problems, okay. So this is to make you understand that there would be a community. The community can be very smaller, starting from a family to neighborhoods and from the sectors to the bigger ones, to the country level, okay. So when the community rises, the problem also rises. There could be many kind of problems, but we don't discuss very minor kind of a problem. We really discussed which are really valuable, or the need to solve those problems on which the community actually depends. We really need to solve those problems, okay. So we are here sometimes, like wide, diverse, small, temporary units, like gypsies camps are also referred to as the community,
on wheels cool. Like gypsies, like they move from one society, one place to another. Okay, they don't stay at one place. So they are moving, temporary kind of, but they are a group of a good people. Their family, maybe they are the related families or I don't know, whatever they are. But they are a big group of the people. When they live somewhere at some place, then it seems that the whole village is there. But that village is there for some time. After that, they take everything and they move to another place and then they live for some time. Okay, they are the gypsies and temporary units and small units of the communities which is on wheels. Like, वो रुकते नहीं हैं, वो बस अपने वो जो बुलेट कार्ट्स होते हैं और जो भी ट्रक्स तो खैर नहीं होते, बुलेट कार्ट्स होते हैं उनके पास, उनके ऊपर अपना सामान लाद के एंड देन दे मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. सो ऐसी ऐसी सोसाइटीज़ को, ऐसी ऐसी कम्युनिटीज़ को हम कम्युनिटीज़ ऑन व्हील्स कहते हैं, ठीक है. एंड कुछ ऐसे भी होते हैं जो नेचुरल एरियाज हैं जहाँ पे नेचुरली ग्रुप ऑफ लोग रहने लग गए, फिर वो परमानेंटली दे आर लिविंग देयर, ठीक है. और उनकी ऐसी हैबिट्स बन जाती हैं सो दैट दे आर नॉट इंटरचेंजिएबल, दे आर डिपेंडेंट अपॉन दोज कंडीशंस, दे आर वेरी हैप्पी टू लिव ओवर देयर एंड दे आर लिविंग विद अ काम, ठीक है. सो दीज कम्युनिटीज आल्सो एग्जिस्ट. देन सबसे बड़ी बात अब क्या है कि दीज इंक्लूड ऑक्यूपेशन ऑफ द टेरेस्ट्रियल एरिया. इसपे क्या है कि वेन एवर यू स्टार्टिंग ओवर देयर, एक तो आपका ऑक्यूपेशन होता है कि उस टेरेस्ट्रियल एरिया में वॉट इज द ऑक्यूपेशन एंड यू आर डिपेंडेंट अपॉन दैट ऑक्यूपेशन, यू ऑपरेट फॉर दैट ऑक्यूपेशन. सो जो सोसाइटी में लोग रह रहे हैं, सम वो जो लोग हैं उनके एक कॉमन इंटरेस्ट हैं, ठीक है. वेन यू हैव कॉमन इंटरेस्ट, ओके, देन यू आर वेरी सिंपली यू लिव विद दैट पर्सन, ठीक है. अगर आपके कॉमन इंटरेस्ट नहीं होते ना, तो इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट टू लिव विद दैट पर्सन और लिव विद दोज नेबर्स. लाइक द कम्युनिटी, स्मॉल कम्युनिटीज, दे लिव टुगेदर ओनली इफ दे वर्क इन दैट टेरिस्ट्रियल एरिया एंड देन व्हेन दे हैव द कॉमन इंटरेस्ट, या फिर उनका जो इकोनॉमिक एंड सोशल रिलेशंस होते हैं ना, उनमें भी एक कॉमन चीज़ें होती हैं या कॉमन पैटर्न होता है. लाइक क्या है कि रिलीजन कॉमन होगा, जैसे हिंदू सिख दे कैन लिव टुगेदर, मंदिर जाते हैं कुछ लोग, और कुछ लोगों के खाने पीने का एक सा तरीका होता है, सो वो वहाँ पे इसलिए वो वहाँ रहते हैं. अच्छा, दूसरी बात ये होती है कि समटाइम्स दे व्हाट दे ईट एक्चुअली वो इसी एरिया में मिलता है, ठीक है, या जैसे तरह के जूसेस पीते हैं या जिस तरह का उनका ऑक्यूपेशन है, वो एक तरह का ऑक्यूपेशन है, सो इस एरिया में रहते हैं. मतलब कोई ना कोई कॉमन इंटरेस्ट, कोई ना कोई कॉमन रीजन मस्ट बी देयर सो दैट द पीपल आर लिविंग टुगेदर. एंड फिर ही जब उनका कॉमन इंटरेस्ट या कॉमन कुछ होगा ना बीच में, ओनली देन द पर्सन दे कैन लिव टुगेदर, ओके. एंड देन वट द और कॉमन क्या हो सकता है, कॉमन इकोनॉमिक रिलेशन होते हैं, कॉमन बॉन्ड ऑफ सॉलिडारिटी है जो आपकी बुक में मैंशन है, ठीक है. एंड देन कॉमन आपके सोशल इंस्टीट्यूशन हैं, सम डिग्री ऑफ द ग्रुप, आई मीन कहीं ना कहीं कोई रिलेशन भी है शायद, ठीक है, कहीं ना कहीं फ्रेंडली रिलेशन भी डेवलप हो जाते हैं. फिर आपके पर्सनल रिलेशन डेवलप हो जाते हैं, दैट योर सिस्टर इज मैरिड टू सम पर्सन इन द नियर बाई सोसाइटी और उनकी डॉटर आपका, ऐसे समथिंग, आई मीन सम वेरी फ्रेंडली बॉन्ड हो जाता है बीच में, सो भी एक कॉमन इंटरेस्ट आता है. मतलब कि आप हमेशा प्रोफेशनल कम्युनिटी में कॉमन इंटरेस्ट मत देखिए, यू कैन ऑल्सो थिंक दैट देयर वुड बी सम कॉमन पर्सनल इंटरेस्ट ऑल्सो, ठीक है. अगर आप बहुत अफेक्शनेट हैं, इवन इफ यू आर कंफर्टेबल विथ ईच अदर, ठीक है, तो आपकी कॉमन हैबिट्स कॉमन हैं, ठीक है, यू आर वेरी कॉमन, आई मीन यू कैन शेयर ईच अदर्स फूड एंड यू कैन शेयर, यू कैन गो कॉमनली टू ईच अदर्स. लाइक एक बंदा दूसरे के रिलीजियस प्लेस पे जाता है, अच्छा, यू आर वेरी कंफर्टेबल विद एनी अदर पर्सन टू गो टू द मार्केट टू. सो दीज आर सम थिंग्स विच आर कॉमन. कॉमन वर्ड रखिए, चाहे वो प्रोफेशनल हो, चाहे वो पर्सनल इंटरेस्ट हो, चाहे वो फूड आइटम्स हो, चाहे आपका ऑक्यूपेशन हो, चाहे आपका कोई डाइवर्सिटी हो, या आपके पर्सनल इंटरेस्ट हो, या आपके कपड़े पहनने का तरीका, खाने का तरीका, मंदिर जाने का तरीका, सैर करने का, वट एवर, आई मीन वेन यू आर कम्फर्टेबल विद दैट पर्सन. अच्छा, दो, अब ये भी हो सकता है ना कम्युनिटी में, दिस ऑल्सो हैपन्स दैट टू थ्री पर्सन दे हैव अ कॉमन इंटरेस्ट. बस ये थोड़ो कि अभी पूरी एक मोहल्ला है वहाँ पे तीन चार फैमिली के कॉमन इंटरेस्ट हैं, बाकी 10-15 फैमिलीज नो, बिकॉज दो तीन फैमिलीज इकट्ठी ज्यादा क्लोज हैं, बट उन्हें कोई फर्क नहीं है अगर बाकी भी दो तीन फैमिली अलग से इकट्ठी हैं, दो तीन फैमिली अलग से इकट्ठी हैं, दो तीन, बट दे ये जो छोटे छोटे ग्रुप्स बने हुए हैं ना, दे आर कंफर्टेबल विद ईच अदर, वो दूसरे से फाइट नहीं करते हैं,
ठीक है, दे आर कंफर्टेबल विद ईच अदर एंड दे आर लिविंग इन काम विद ईच अदर. इफ द टू फैमिलीज आर टुगेदर, टू थ्री फैमिलीज आर टुगेदर एंड देन दे आर लिविंग विद पीस एंड काम विद ईच अदर. सो दे आर कंफर्टेबल, दे आर नॉट अनकंफर्टेबल विद ईच अदर्स प्रेजेंस. लाइक दो तीन फैमिलीज तो कॉमन है, बाकी 10 फैमिली से उनको प्रॉब्लम है, या वो बाहर निकलते हैं तो बाकियों को प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है. ठीक है, वो जीना और जीने देने वाली जीने दो बाकियों को भी, वो सब यहाँ पे है. अच्छा, अब मोस्ट कम्युनिटीज में मैनी प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे किसी तरह की, अगर आपका जैसे अब एक गली में घर हो तो वाटर सप्लाई तो एक ही जगह से आती है, अब अगर पीछे से किसी को आ रही है, आगे वाले दो घरों को नहीं आ रही है, सो दे शुड कोऑपरेट विद दोस पर्सन दैट दे ऑल्सो, अदर फैमिलीज ऑल्सो, द अदर हाउसेज ऑल्सो नीड द वाटर सप्लाई. सो इज दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स इन अ सोसाइटी दे यूज टू अकर एंड एवरीबडी शुड बी कोऑपरेटिव इन अ कम्युनिटी. Okay, so these are some kind of the things which actually bind to them. अगर कोई आके आपके पानी की परेशानी नहीं ठीक कर रहा है, then you really don't want to talk to him. ठीक है ना, क्योंकि आपको परेशानी हो रही है and he or she is not cooperating. So ऐसा कुछ नहीं है कि आपको उनसे फिर आप उनसे बात करेंगे. Obviously, when the person is cooperative, when the person is listening to you and the person is little bit helping you to solving your problem, so एक हारमोनी एक कम्युनिटी में बनी रहती है एंड यू पीपल विल बी टुगेदर हैप्पी लिविंग टुगेदर. ओके, देन अब इनमें से ऐसी कुछ और सिचुएशंस होती हैं, जैसे आइडेंटिफाई करना फूड एंड न्यूट्रिशन प्रॉब्लम्स विद अदर्स एंड डिसाइड करना कोई और बड़ी मेजर प्रॉब्लम तो नहीं है. ठीक है, और फिर सब मिलके कॉजेज उसकी ढूंढे, कॉज भी ढूंढनी है प्रॉब्लम की. अब जैसे पानी की सप्लाई बंद होगी तो कॉज कहाँ से थी, आगे तक पीछे तक आ रहा है, आगे तक क्यों नहीं आ रहा, obviously then you have to. फिर उसमें भी क्या है कि community में आप plumbers के ऊपर भी dependent हो, they are also part of the society. Like उस office के भी हो, water supply वाले office के भी ऊपर dependent हो, they are also people are working over there and you are dependent upon them, they are also part of the community. So you are not the only one who are living in the community and you cannot be the only one who cannot, who can survive alone. Okay, alone cannot be be survived. I mean, you can stop talking to each other, but dependency would always be there. You cannot survive in the society without depending upon each other. You can survive in the society without talking to each other. Like you can go, you can say that take this money and just do that. The people will come and the problem will be would be solved. Like plumber ki problem hai, kisi ki bhi problem hai. Ye ho sakta hai ki aap baat na kare, but fir bhi aapko lonely and अलग सी नेचर वाला एक बंदा माना जाएगा, हु इज नॉट सूटेबल फॉर वन काइंड ऑफ कम्युनिटी. एवरीबडी शुड बी एक्टिव, शुड अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम ऑफ ईच अदर, शुड लिसन, शुड टॉक, शुड वॉक विद ईच अदर. ठीक है, अब क्या है कि अब सब अगर कोई एक प्रॉब्लम आ गई है, देन आपको उसकी कॉज ढूंढनी है, फिर क्या चेंज किया जाए, क्या सॉल्व किया जाए कि आपकी वो जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाए. ठीक है, तो फिर वो डिस्कस कर रहा, पहले तो उसका सोल्यूशन डिस्कस किया जाएगा एंड देन डिसाइड किया जाएगा कि इससे एक सोल्यूशन पे. आई मीन व्हेन यू हैव प्रॉब्लम यू हैव सो मेनी ऑप्शंस, यू डिस्कस एंड यू प्रोवाइड सो मेनी, यू प्रोवाइड और अदर्स प्रोवाइड, जितने मुँह होंगे उतने आंसर्स भी आएंगे. ठीक है, तो उनके उतने आंसर्स आएंगे, तो फिर आपको बट उसमें से एक ही ऑप्ट करना होता है. ठीक है ना, यू विल ऑप्ट वन आंसर ओनली, ओनली देन, और या एक प्लान, फिर उसको पहले प्लान को कैरी आउट किया जाएगा, देन फिर इवैल्यूएशन होगी दैट पर्टिकुलर प्रॉब्लम इज रिजॉल्व्ड नाउ लिविंग विद सम. एंड देन यही बात फिर आती है कि हाउ विल वर्क विद द कम्युनिटी, कम्युनिटी में रहते हुए कैसे हम काम करेंगे. कहते अब आप, आई मीन दिस इज वेरी कॉमन दैट व्हेन यू आर लिविंग इन वन पर्टिकुलर सोसाइटी, सो इट इज नॉट इजी टू लिव विद, आई मीन इट इज नॉट इजी टू लिव विद द ग्रुप ऑफ द पीपल एंड इट इज नॉट इजी टू लिव विद वन बिगर ग्रुप ऑफ द पीपल, बिकॉज everybody has its own opinions, everybody has right to express his or her own opinion, everybody has right to live with his own consent because everybody has its own life. Okay, so it's very difficult when you come to come on one conclusion if there would be any problem, like we'll discuss about any problem, and if anybody says that it's your problem, it's not mine, even I have water in my house and the supply is like okay kind of, and you I don't want to be, you should not disturb to me because you have your problems, you should see, but the pipe is coming from that side and you need that person's help
and plumbers, they also need that person's help. Then they have to check their houses that where is the problem, why the water supply is not coming from that place to this place. Okay, because that person's house and in between, because your house and the water supply from the water supply is coming. So anyhow, if he or she doesn't help, then it's a bad part on their part that they are not behaving, or they are not behaving as a cooperative person in one of the community. So this is I have discussed about the community, so one particular problem. But sometimes when you have to reach to some conclusion, when you are discussing some problem and to reach to that conclusion, when more people are sitting over there and discussing the same problem, and it becomes very difficult to reach to the conclusion. This is a humanitarian nature. This is actually human behavior and human nature, because every mouth will give the different advice from the different perspective of there. Okay, so it becomes, but still we are living in some community, we need some discussion, and only team can live in a society, because one person cannot live in society and survive in the society, because it is dependent upon other person. So you need to listen, and you need to handle, you need to take care about these kind of the problems, and use your brain to solve other problems, like what I have to pick and what you need not to pick. Okay. And it is not an easy task, okay, the work with the community, unless you use and you decide and make an attempt to do so. Jab tak aap pakka man nahi bana lenge, jab tak aap nahi sochenge ki nahi nahi ye kaam inhi se hi karwana, isi mein hi baith ke solve karna aur hona hi hona chahiye, tab tak nahi aap kar sakte. Otherwise you will be like very irritated, okay, and then you leave, and the problem will be left with there without their solution. ठीक है, अगर आप करना चाहेंगे वो तभी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकलेगा. अगर आप इरिटेट होने लगे कि वो नहीं मान रहा, ये नहीं मान रहा, एंड आप छोड़ देंगे, तो प्रॉब्लम विदाउट सोल्यूशन ही रह जाएगी. ठीक है, वो प्रॉब्लम ऐसे ही रह जाएगी, वो प्रॉब्लम हमेशा के लिए ही रह जाएगी. सो दिस इज बिकॉज जनरली वी हैव टेंडेंसी टू मूव अलॉन्ग विद आवर ओन ग्रुप. क्योंकि हम क्या करते हैं, हम अपने जो लोग होते हैं ना, जिनके साथ बनती है हमारी, ठीक है, वी रियली एंड वी आर कंफर्टेबल इन दैट, एंड नथिंग रॉन्ग विद दैट. बट समटाइम्स यू हैव टू मूव आउट ऑफ योर शेल. Like you are living with 2-3 families, but sometimes the problem is like this, that you have to move and talk to the other persons too, rather to talking just to 2-3 families only. You have to talk with to the other persons of the community too. Okay, there will be a block when we are asked to deal with the communities, and then there is need to learn to work with the different communities. Tabhi hame pata chalta hai ki okay, hum un logon mein hi reh rahe the कि जो 2-3 फैमिली थी जिनमें हम कंफर्टेबल थे, जो हमारी बात मानते हैं और हम उनकी बात मानते हैं, और हम लाइक माइंडेड हैं एक्चुअली, एंड वी आर लिविंग टुगेदर इन अ कंफर्ट जोन. ओके, बट व्हेन यू हैव टू क्रॉस, समटाइम्स अ प्रॉब्लम इज अराइजेस लाइक दिस, दैट आपको अपनी कंफर्ट जोन से यू हैव टू मूव आउट. ठीक है, देन यू विल फील लिटिल बिट प्रॉब्लम, बट यू हैव टू डू, अदरवाइज तो कुछ ऐसी प्रॉब्लम अराइज हो जाएंगी. जब आप कंफर्ट जोन से नहीं निकलोगे तो प्रॉब्लम वही विदाउट सोल्यूशन ही सर्वाइव करती रहेंगी. ठीक है, सो दिस इज द ओनली टू लर्न विद सोसाइटी. लाइक आपकी अपने एक अपनी छोटी सी कम्युनिटी बना ली थी 3-4 फैमिलीज की, एक बिग कम्युनिटी में एक छोटी सी कम्युनिटी है. ठीक है, उधर से एक उन्होंने अपनी कम्युनिटी बनाई हुई थी, तो दीज इस कम्युनिटी में से निकल के जब आप उस कम्युनिटी के लोगों के साथ जाके बात करते हो, देन यू लर्न टू डील विद डिफरेंट काइंड ऑफ अ पर्सन एंड डिफरेंट काइंड ऑफ अ कम्युनिटी एंड डिफरेंट काइंड ऑफ अ ग्रुप ऑफ द कम्युनिटी. ठीक है, सो जब आप डिफरेंट प्लेसेस पे जाते हो गो फॉर अ वर्क, लाइक किसी को आप चंडीगढ़ में रहने के लिए बहुत मतलब यूज टू हो चुके हैं, एंड व्हेन अगर आपकी अब ट्रांसफर हो गई है एंड यू हैव टू लिव इन सम रूरल एरिया या फिर ज्यादा बिगर एरिया या डिफरेंट फ्रॉम दिस चंडीगढ़ प्लेस, देन आपको थोड़े दिन क्या काफी दिन तक आई मीन इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट बिकॉज यू हैव टू बी एक्लिमेटाइज, इट टेक्स टाइम टू एक्लिमेटाइज in that society, and you need to be dependent upon other people too. Maybe the food system is different, maybe the shop system are different, maybe the persons are different, maybe the language barriers, maybe the clothing wearing of the clothes system is different. Obviously yahan se jaake ab agar aap south mein chale jayenge, then the people are quite different, they are eating differently, they are speaking differently, they really want to work like differently, they I mean unke interest bhi fir common nahi honge na, but it takes time to be blend into that society, and then common interest create karne padenge. You have to be happy with them if you want, if you have to live with them.
ओके, अगर ऐसी सिचुएशन आ ही गई है कि आपको एक कम्युनिटी से दूसरी कम्युनिटी में ट्रांसफर होना पड़ गया है, देन यू हैव टू लर्न. एंड व्हेन यू स्टार्ट लिविंग इन दैट सोसाइटी, देन यू लर्न टू, डेफिनेटली. ठीक है, तो आपकी कॉमन प्रॉब्लम्स हैं, लाइक अगर आप डिफरेंट सोसाइटी में चले गए हैं, तो जो कम्युनिटी में वेजिटेबल या वेंडर्स आता है, आपकी बुक में एक बुक दी हुई है, देन यू नीड टू टॉक टू हर. ठीक है, आप उससे भी बात करेंगे. एंड वर्किंग विद कम्युनिटी ग्रुप्स, लाइक आपकी कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे जो मैंने प्रॉब्लम डिस्कस की है, वो प्रॉब्लम लेके भी आपको डिफरेंट ग्रुप के पास जाना पड़ सकता है. डिफरेंट ग्रुप ऑफ कम्युनिटी, स्मॉल ग्रुप ऑफ कम्युनिटी या स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल जिसको हम कम्युनिटी का नाम देते हैं, उसके पास जाना पड़ सकता है. एंड यही चलता है, इसमें वो कॉपरेशन ही आएगा. ठीक है, तो इट एनकरेजेस, इससे होता क्या, इट एनकरेजेस कॉपरेशन, वही कॉपरेशन वर्ड आ गया. ठीक है, तो कॉपरेशन जब होगा, ओनली देन पीपल विल एबल टू अकम्प्लिश द थिंग्स, तभी कंप्लीट कर पाएंगे, तभी डिपेंडेंट होंगे, तभी कॉपरेशन से और चीजें होंगी, तभी कॉपरेशन से लोगों का सोल्यूशन निकलेगा. ठीक है, और प्रॉब्लम्स सॉल्व होंगी, प्रॉब्लम्स विदाउट सोल्यूशन नहीं रहेंगी. ओके, एंड देन it provides contact with other people that members can increase their knowledge and experience. Obviously, when you start talking to the other person of the other community, then क्या होगा कि आपकी knowledge भी increase होगी. You learn about the different societies. You learn about how the different community people live. How you learn about their culture. You learn about their religion. You learn about their clothing system. You learn about their eating system. उनकी dishes different होती हैं. Like we are living in an urban area. We used to have not, we are Punjabi, so we just don't eat only saag, makki ki roti, dal and all. We also eat Chinese food, we also eat Thai, continental, and we also eat South Indian, we also eat pahadi khana, unki different dishes. So we really enjoy, actually. For kyun enjoy karte hain? Because we are actually sharing, we are taking some things from other communities and we are adopting that and they are also adopting too. वो भी अडॉप्ट कर रहे हैं, अडॉप्ट कर ही रहे हैं उन चीजों को. ठीक है, सो दिस इज आल्सो वन ऑफ द पॉजिटिव थिंग्स व्हेन यू इंटरैक्ट विद डिफरेंट कम्युनिटीज और डिफरेंट ग्रुप ऑफ द पीपल. सो यू लर्न, सबसे पहले तो एक कोऑपरेशन वर्ड लर्न करते हैं. ठीक है, उसके बाद आपके पास एक कंटैक्ट आ जाता है, दूसरे के एक्सपीरियंसेस एंड कंटैक्ट बन जाता है डिफरेंट लोगों से, उससे नॉलेज गेन करते हैं आप. फिर आपको क्या होता है कि इससे आपने एक एनकरेजिंग, एक पार्टिसिपेशन वो आती है, पार्टिसिपेशन फील आती है एक. ठीक है ना, कि स्पिरिट आती है पार्टिसिपेशन की, कि आप डिफरेंट प्रॉब्लम्स को उनकी प्रॉब्लम समझो. मे बी द डिफरेंट सेट ऑफ द कम्युनिटी हैव दैट काइंड ऑफ अ प्रॉब्लम विच इज नॉट जस्ट अ प्रॉब्लम फॉर योर कम्युनिटी. आप कहोगे ये क्या, ये कोई प्रॉब्लम है, बट उनके लिए ये प्रॉब्लम है. बट फिर जब आप इन्वॉल्व होगे ना, पार्टिसिपेट करोगे ना, देन आप उनके लिए, फिर आपको आपको दिक्कत आनी शुरू हो जाएगी कि आप सॉल्व करेंगे उनकी प्रॉब्लम. दिक्कतें तो ऑब्वियसली आपके लिए प्रॉब्लम नहीं है, दूसरे के लिए है, देन यू स्टार्ट सॉल्विंग दी प्रॉब्लम. सो आपको फिर उसके लिए, आई मीन यू लर्न समथिंग. ठीक है ना, एनकरेजमेंट, पार्टिसिपेशन स्पिरिट आप में आएगी, एंड डिफरेंट लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करने की भी एक स्पिरिट आप में आएगी. देन एक फुलफिलिंग, एक सेटिस्फेक्शन फीलिंग भी आती है एज ए ह्यूमन बींग, दैट विल ऑल्सो कम. ठीक है, एंड आप में वो स्किल एंड टैलेंट्स भी, ऑब्वियसली जब आप डिफरेंट एक्सपीरियंस करोगे तो आप में कुछ ना कुछ स्किल डेवलप होंगे, कुछ ना कुछ टैलेंट डेवलप होंगे. ठीक है, एंड अब एक क्या होगा कि एक कोई, फिर आप क्या करोगे कि एक ना कम्युनिटी है, फिर ना एक कम्युनिटी में आपने देखा है कि जब हम कुछ लोगों में रहते हैं ना, तो कुछ लोग मिलकर एक ग्रुप बना लेते हैं कि बड़े रिस्पॉन्सिबल से, उसमें थोड़े से रिटायर्ड लोग होंगे, थोड़े यंग कम लोग रखेंगे. फिर वो क्या करते हैं कि इस सोसाइटी में जो भी कोई होगा, उसका एक चाय पानी का मंथली मीटिंग रख लेते हैं या फोर्टनाइटली मीटिंग रख लेते हैं. तो उसमें क्या होता है कि वो लोग डिस्कस करते हैं कि ओके कोई प्रॉब्लम है, और साथ में इकट्ठे बैठ कर चाय पानी पीते हैं. जब कोई प्रॉब्लम है, देन दे स्टार्ट फाइंडिंग देयर सॉल्यूशन आफ्टर डिस्कशन. ठीक है, अदरवाइज if they don't have any problem, then they sit together and they enjoy talking and enjoy having tea and snacks and all. So is tarah se ek aapka harmonious system and ek responsible group hota hai. Younger logon ko bhi lagta hai ki okay, if there would be any problem in this society, then these are the person to whom which we can go and can tell, and that problem would be solved. ek faith factor bhi create ho jata hai ki theek hai, ek group hai. Theek hai, ab uske baad kya hai ki
अब हम डील कैसे करते हैं? सबसे पहले तो हम अपने साथ में इंडिविजुअल से डील करना शुरू करते हैं. व्हेन यू स्टार्ट लिविंग विद द सोसाइटी, आपकी कोई एक फीमेल है, वो साथ वाली एक फीमेल से एक ग्रुप बनाती है, फिर स्लोली स्लोली उसकी फैमिली से बन जाता है, फिर एक फैमिली से बनता है, फिर उनका आपकी फैमिली से बनता है, एंड विद टाइम फिर आपका और ग्रुप्स और फैमिली से बन जाता है. ठीक है, उसके बाद है कि आप एक दूसरे की शादियों में जाते हो, फिर एक कोई बीमार है उसके पास जाते हो, फिर अगर कोई वैसे चीज की जरूरत है वो आपके पास आते हैं, आप उनके पास जाते हो. एंड समटाइम्स ना यू नो समटाइम्स द रिलेशन जो होते हैं ना वो दे बिकम इन लाइक दिस ओनली दैट व्हेन यू विल गेट मैरिड ना आपको पता ही होता है कि वो लोग यहाँ आएंगे ही आएंगे और ये चीजें उनसे हेल्प मांगी जा सकती है, एंड जब उनके घर में कुछ होगा तो ये चीजें उनके घर में ही दी जाएंगी और ये चीजें दी जाएंगी. मतलब वो आपके माइंड में एक सेटअप बन जाता है कि दे'ल बी देयर, अगर कोई दिक्कत है वो बंदे हमारे साथ खड़े होंगे. सो दिस इज ऑल्सो द सेटअप ऑफ द सोसाइटी और द कम्युनिटी इन विच यू आर लिविंग. ओके, सो दीज आर समथिंग पॉजिटिव. ऑब्वियसली नेगेटिव आस्पेक्ट्स हर चीज के होते हैं, बट ये है कि वी आर हियर टू डिस्कस मेनी ऑफ द थिंग्स विच आर पॉजिटिव, एंड वी आर लिविंग, वी हैव लर्नड कोऑपरेशन बाय लिविंग इन वन काइंड ऑफ द कम्युनिटी, दैट्स ऑल्सो अ पॉजिटिव. इफ वी लर्न टू सॉल्व अदर पर्सन्स प्रॉब्लम, इफ वी वॉन्ट टू लर्न टू लिसन अदर प्रॉब्लम, लाइक अदा तो सुनने से भी दिक्कत खत्म हो जाती है, एंड यू अगर किसी के पास कोई दिक्कत, किसी के घर में कोई प्रॉब्लम हो गई है, एंड यू गो एंड सिट देयर एंड लिसन फॉर सम टाइम, ठीक है, तो उससे भी बहुत फर्क पड़ता है. उस फैमिली को भी एक सपोर्ट सिस्टम आप शो करते हैं, या वो भी आपके पास शो करते हैं, या ग्रुप ऑफ पीपल जाके किसी एक घर में कुछ हुआ है तो सारी कम्युनिटी के लोग इकट्ठे होकर उसके घर जाते हैं, चाहे खुशी हो या गमी हो, वट एवर, देन दैट मीन्स दैट दैट कम्युनिटी इज वर्किंग, दैट कम्युनिटी इज लीडिंग अ हेल्दी लाइफ. कम्युनिटी का मतलब ग्रुप ऑफ द पीपल, ओके, टुगेदर. And all group can to come together for a special reason, like I have told you, ठीक है? अब इसमें क्या है कि उसके बाद आप कुछ ना कुछ प्लान, जो मैंने आपको प्लान ऑफ एक्शन बताया था कि कोई प्रॉब्लम है सोसाइटी में, देयर इज अ ग्रुप ऑफ अ प्रॉब्लम, ग्रुप ऑफ अ पीपल जो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वी हैव मेड देम रिस्पॉन्सिबल, लाइक दे आर द रिटायर्ड पर्सन, या ये ज्यादा एक्टिव है, या उनकी कहीं जान पहचान है, या व्हाटएवर, जैसे भी कई सारे रीजंस होते हैं जब हम एक ग्रुप में एक लीडर्स को बनाते हैं, एक ग्रुप उसके पास कोई प्रॉब्लम लेके जाते हैं, देन दे सिट एंड डिस्कस, ओके, और अदर मेंबर्स से भी पूछते हैं कि उनका इंटरेस्ट क्या है. और दूसरी बात यह है कि जो भी प्रॉब्लम है उसके रिसोर्सेज डिस्कस किए जाते हैं कि यस व्हाट आर द रिसोर्सेज, कैसे इसको प्रॉब्लम किया जा सकता है, कोई कोई क्या चीज़ हमारे पास है, और या किस चीज़ के लिए हमें पैसे इकट्ठे करके अलग से चीज़ें लेके आनी है, ये चीज़ें हैं ये लेके आनी है, इसके लिए पैसे इकट्ठे कर लो, बिकॉज द प्रॉब्लम इज कॉमन फॉर द कम्युनिटी. समटाइम्स द कम्युनिटी डू फॉर सिंगल फैमिली टू, ठीक है, ऐसी सी चीज़ें हैं. प्रॉब्लम्स तो डिफरेंट काइंड ऑफ जितनी मर्जी डिस्कस कर लो, बट आई रियली वॉन्टेड टू रिमाइंड यू, यू पीपल आर ऑलरेडी लिविंग इन वन और अनदर कम्युनिटी, जस्ट ये कि एक कोऑपरेशन एक कम्युनिटी में रहने के लिए, एंड एक दूसरे की प्रॉब्लम को सुनना, कॉमन इंटरेस्ट होना, शेयर करना, प्रॉब्लम सुनना, रिसोर्सेज डेवलप करना, और दूसरे के टाइम में जाके, अच्छे और बुरे टाइम में जाके खड़े होना, नीड्स को फुलफिल करना, लाइक नीड कैसी भी हो सकती है, किसी को आपके टाइम की जरूरत हो सकती है, किसी को मनी की जरूरत हो सकती है, या किसी को आपके स्किल की जरूरत हो सकती है. ऑब्वियसली अगर किसी का नलका खराब हो गया, आपके पड़ोस में कोई प्लम्बर रहता है, तो नीड नॉट टू कॉल द प्लम्बर फ्रॉम आउटसाइड, बिकॉज ठीक है, ओके, आपका पड़ोसी ही आके आपका ठीक कर देगा. सो दैट काइंड ऑफ द स्किल. हो सकता है आपके बच्चे को फीवर है और के सामने दो घर छोड़ के डॉक्टर्स रहते हैं, तो आपको हॉस्पिटल से लाने की जरूरत नहीं है, यू कैन आप अपने डॉक्टर से ही पूछ सकते हैं हु लिव्स नियर बाय. ओके, सो दिस इज अ काइंड ऑफ द कम्युनिटी which live with the common interest and which live with the cooperation, which lives with the helping and helping spirit, participation spirit, forgiving time and giving spirit of anything, ठीक है. तो अब फिर उसके बाद क्या है कि आप जब अपनी कुछ करते हैं, ये थोड़ो कि कोई भी प्रॉब्लम किसी के घर में लिंगर ऑन हो रही है, आप कहते हो कि नहीं नहीं ये उसके घर में प्रॉब्लम है, या उसकी कम्युनिटी की प्रॉब्लम्स की बात करते हैं, डोंट डिस्कस अबाउट द होम्स एंड ऑल. सो कम्युनिटी की प्रॉब्लम है उसकी डेडलाइन सेट करना, उसको इवेलुएट करना, उसकी कम्युनिटी में से उसको निकालना, उस प्रॉब्लम को निकालना, ठीक है, प्रॉब्लम मतलब द रीजन ऑफ द प्रॉब्लम को निकालना, लोगों को नहीं,
ठीक है, वर्किंग विद एजेंसीज. अब लाइक हमने बात की कि अगर इंडिविजुअल्स के साथ या ग्रुप ऑफ पीपल के साथ हम रहते हैं तब क्या होता है, एंड अगर हम बिग एजेंसीज के बात करते हैं, लाइक बहुत सारी न्यूट्रिशन एंड हेल्दी प्रॉब्लम्स एग्जिस्ट करती हैं हमारी कम्युनिटी में. सो अगर हम एज एन डी एन एच स्टूडेंट ही हम ये लेके चलें कि हमारी कम्युनिटी में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स ऐसी एग्जिस्ट करती हैं, सो वॉट वी हैव टू डू विद दैट. सो जनरली क्या है कि हम लोगों को उसके लिए कुछ करना पड़ेगा, ठीक है. रीजन टू वर्क विद द एजेंसीज का क्या होता है कि उसके पास कंबाइंड सोर्सेज होते हैं. एजेंसी है कि उसके पास काफ़ी लोग होते हैं, काफ़ी लोगों के रिसोर्सेज कंबाइन हो जाते हैं, सो दोज रिसोर्सेज कैन बी used and combined ideas होते हैं, because there are so many people, they are working together, so क्या होता है कि combined ideas होते हैं, एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा मिलके solution अच्छे से ढूंढ लेते हैं. Save on expenses, like उनके एक monthly, six monthly या yearly को charges होंगे, they just put it together, उसमें से जब कोई problem आई उसमें से निकाले, and then और कुछ saving भी रह जाती है, so वो that can also be used for the community purposes, for the betterment of the community services, ठीक है. Be a member of the group with common goals, like जो अब agencies हैं, that every agency should have one common goal, like उनका ये होता है, तो जो लोग उनके साथ जुड़ेंगे तो उनको उस goal का part बनना पड़ेगा. Obviously if they are there to solve the problem, so जो लोग और जुड़ेंगे वो भी उन problems को solve करेंगे, ठीक है. उसको ये नहीं है कि वो एक प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, आप उनके लिए उसी एजेंसी में जाके ज्वाइन करके आप ही उनके लिए प्रॉब्लम बन जाओ. नो, यू शुड बी देयर एज अ सॉल्यूशन ऑफ और एज ए मोर एसेट टू और एज ए स्ट्रेंथ टू दैट एजेंसी, ठीक है. ये नहीं कि प्रॉब्लम क्रिएट करनी शुरू कर दें, वहां पे डिफरेंस ओपिनियन नहीं होगा, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं चलेगा अगर कॉमन एजेंसीज में बात काम करना है तो. शेयर इन्फॉर्मेशन अबाउट द कम्युनिटी एज ऑन द प्लान्स एंड प्रोजेक्ट. ऑब्वियसली आपको उनके साथ शेयर करनी पड़ेगी वो जो इफ डिफरेंट पर्टिकुलर कम्युनिटी, इफ दैट कम्युनिटी इज वर्किंग ऑन सम प्लान्स एंड प्रोजेक्ट्स, सो अगर आपको उसके बारे में कुछ पता है देन यू कैन शेयर एंड यू कैन ऐड द वैल्यूएबल इनपुट्स टू दैट वर्किंग ऑफ दैट प्रोजेक्ट एंड प्लान्स. Plan together to avoid conflict. Obviously, you are not there. You have not, you should not join to create a conflict in interest. Okay, and then you should be there to act as to avoid the conflict. And आपको discuss करना है problems को और opportunities को लेके आना है सामने, opportunities को create करना है, ठीक है. एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट वर्कर स्टार्ट्स अ कैंपेन टू पर्सुएड मदर्स टू बर्न और बरी एंड ऑल द हाउस वेस्ट टू इम्प्रूव द हाइजीन. ऑब्वियसली आपको जैसे सपोज जस्ट टेक एन एग्जांपल, लाइक यू आर लिविंग इन वन सोसाइटी, हर बंदा अपना घर का गार्बेज सामने गिरा देता है, इसका मतलब गली मोहल्ले में तो गार्बेज आ गया, या अपने घर का गार्बेज साथ वालों के घर के सामने फेंक देते हैं, ठीक है. सो इट वुड बी अ रीजन फॉर अ वेरी गुड फाइट. So, all the society members, they'll discuss that they'll make some garbage dump over there, ek alag jagah pe jaake, and everybody go there and then dump their garbage over there. So, usse kya hoga ki society ke hygiene hai, because ek ghar ka gand dusre ghar ke aage, aap apna ghar saaf rakhte hain saath mein, lekin aake to nikal ke to aapko udhar se hi aana hai. So, that means ke ek hygienic system hai, jo wo kharaab ho jayega, lekin agar aap commonly baith ke ek jagah bana lein, common logon ke group ke saath, community mein discuss karke, then aapko ek common jagah pe dump mil jayega, jisse hygiene you can society. This is also one of the problem. Aise bahut sari problems ho sakti hain, jo aapko community mein rehna hota hai, jo aap akele solve nahi kar sakte, ya phir akele rehke nahi kar sakte, koi aapko tang karega, ya aap kisi ko nahi kar rahe hain, to koi aapko tang karna shuru kara, koi aapke ghar ke aage phenk jata hai, to phir then what would you do? ठीक है, आपको क्या करना पड़ेगा, आप क्या करेंगे कि किसको कंप्लेंट करेंगे, पुलिस में और ये वो बड़ी चीजों को जाने के लिए. अब वो लोग आके आपका घर का गार्बेज तो क्लीन करने से रहे, एक बार कर देंगे, दो बार कर देंगे, बट दिस शुड बी डन विद द कोऑपरेशन बाय लिविंग इन वन पर्टिकुलर सोसाइटी बाय टॉकिंग टू ईच अदर एंड डोंट इंट्रूड देयर कम्फर्ट जोन्स. ओके, डोंट इंट्रूड देयर आउटर स्कर्ट्स ऑफ देयर होम. Okay, so if what you don't do, they won't do. Okay, so you'll be in comfort zone and they'll be in comfort zone, and whenever you both will talk, you'll talk like nicely. Okay, अब क्या है, अब ऐसी सी एक चीजें होती है जिसमें हमने अपने हमें आइडेंटिफाई करनी पड़ती है ऐसी सी प्रॉब्लम्स कम्युनिटी में. क्रूशियल टास्क होती हैं कम्युनिटी वर्कर्स की. जब हम आइडेंटिफाई करते हैं, लाइक कैसी किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, लाइक न्यूट्रिशन हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, समटाइम्स लाइक कोविड है अब आ गया है,
ठीक है, तो आपको क्या है कि आपको अपने आसपास का ख्याल रखना है, ये थोड़ा कि अपना मास्क है लोगों हमने यूज किया या कुछ है, हम हॉस्पिटल गए थे 7 वालों के घर में ताकि उनको फैले, फिर अल्टीमेटली आपके ऊपर भी तो आएगा ना, ऐसा तो है नहीं है। सो ऐसी सी जब चीजें आती हैं तो यू शुड बी वेरी कोऑपरेटिव, और जो बेसिक इंफॉर्मेशन अगर आपको मिल गई है ठीक है तो आपको उसको भी प्रोवाइड करनी है, हेल्थ एंड न्यूट्रिशन रिलेटेड है देन ऑल्सो यू हैव टू प्रोवाइड, लाइक मेल न्यूट्रिशन डायरिया में कौन से फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, लाइक अगर आपने खा के आपको कुछ हो गया आप पड़ोसियों को 4 लोगों को बताएंगे ऑब्वियसली कि डोंट डू दैट, इससे मुझे ये प्रॉब्लम आई है, यू वुड ऑल्सो सफर अगर इफ यू डू इन द सेम वे बिकॉज एज द वे आई डिड, ओके, सो दे विल बी ऑल्सो यू शुड ऑल्सो मेक अवेयर द अदर पार्ट्स ऑफ द कम्युनिटी दैट यू दिस बाय दिस यू विल सी और यू विल एनकाउंटर दिस काइंड ऑफ अ प्रॉब्लम, सो डोंट डू दैट। मीटिंग एंड डिस्कशंस विद द इंडिविजुअल और द ग्रुप आर यूजफुल फॉर हेल्पिंग पीपल लुक क्लोजली एट द कॉजेज विच लीड टू दीज प्रॉब्लम्स। अच्छा, फिर आपको ये नहीं है कि अगर आपको ने कोई प्रॉब्लम देख ली और आपने एनकाउंटर कर ली एंड देन आप क्या करोगे कि अब आपने किसी को बता दिया, नो, अब आपकी ड्यूटी ये भी बनती है एज ए जिम्मेवार सिटीजन और एक कम्युनिटी का एक पार्ट, आपकी भी बाकी सबकी, एवरीबडी इज पार्ट ऑफ द कम्युनिटी, कि कोई एक प्रॉब्लम आई सपोज उसको डिस्कस करें, उसको एक ग्रुप में बनाएं, उसमें बिहेवियर चेंज करें लोगों का, रीजंस बताएं वाई टू चेंज विद द बिहेवियर और पॉसिबल रीजंस बताएं, कन्विंस करें, उस प्रॉब्लम की कॉज देखें और उसके सॉल्यूशन क्या पॉसिबल सॉल्यूशंस हो सकते हैं, ठीक है, या पॉसिबल या फिर बेस्ट, एक होता है कि पॉसिबल है यहाँ रह के बस यही पॉसिबल है बट वो सॉल्यूशन बेस्ट नहीं है, आप पॉसिबल सॉल्यूशंस तो ढूंढिए बट टू मेक इट पॉसिबल कि बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन हो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारे पास ये चीजें हैं हम इतना ही कर सकते हैं, नो, आपको ये देखना है कि जितना हम कर सकते हैं उसके बाद जो बेस्ट पॉसिबल करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें लोगों का सहयोग चाहिए, हमें लोगों का पैसा चाहिए, हमें लोगों मैन पावर चाहिए, हमें जगह चाहिए, वो सब कहाँ कहाँ से कैसे रिसोर्सेज आप लेके फिर देन आप उसको कंबाइन करके फिर आप कैसे सरवाइव करते हैं और बेस्ट पॉसिबल सिचुएशंस कैसे क्रिएट करेंगे एंड देन फिर वो बेस्ट पॉसिबल सिचुएशंस को इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे, ठीक है। सो अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई कि सबसे पहले क्या करोगे आप, फाइंडिंग द कॉज ऑफ द प्रॉब्लम। सो अब सबसे बड़ी बात है कि अगर आपके पास नॉट इनफ फूड है टू एवरीवन, ठीक है, स्पेशली यंग चिल्ड्रन के लिए, और खाने के लिए चीज नहीं है, जॉब्स नहीं है, एजुकेशन कम है, क्लीन नहीं है, सेफ नहीं है, डिजीज हो रही है चिल्ड्रन में, या पुअर लोग ज्यादा हैं और न्यूट्रिशन प्रॉब्लम से क्या है कि पुअर हैंडलिंग है उसकी और सैनिटरी कंडीशन नहीं है इन और इम्प्रॉपर है, वीनिंग प्रैक्टिसेस हैं, जब बच्चा पैदा होता है थोड़े दिनों का होता है तो इम्प्रॉपर प्रैक्टिसेस थी, ठीक है, उससे सैनिटाइजेशन का ख्याल नहीं रखा गया, सो अगर बच्चे में दिक्कतें आ गई फिर क्या है कि हम उसका प्लान करेंगे, ठीक है, इकट्ठे बैठ के कम्युनिटी में, बिकॉज दिस इज अ प्रॉब्लम विच इज रिजाइडिंग इन आर कम्युनिटी एंड सो मेनी पर्संस दे आर एक्चुअली सफरिंग विद दिस प्रॉब्लम। सो आपको करना पड़ेगा कि अंडरस्टैंडिंग एंड स्टेटिंग क्लियरली वॉट यू वॉन्ट टू अचीव, आपको देखना पड़ेगा कि आप एक्चुअली आप क्या अचीव करना चाहते हैं, कि आप सबको कर देंगे या पहले थोड़ी फैमिली, आपके पास इतने रिसोर्सेज है सो, या फिर आप थोड़ा थोड़ा सबको, आपको एक प्लान एक्टिवेट करना पड़ेगा, फिर एक्टिविटीज डिवाइडेड करनी पड़ेंगी, फिर क्या मटेरियल लेना है उसके लिए वो देखना पड़ेगा, प्लान करना है, मटेरियल इन्वॉल्व, रिसोर्सेज प्लान करने पड़ेंगे, फिर आपको आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे जो एक्चुअली आप प्रॉब्लम पे काम कर रहे हैं उस प्रॉब्लम में है कौन, और एक्चुअली देखना पड़ेगा, ये नहीं है जैसे अब राशन बांटने चले गए कोविड में और उन्हीं को ही दे जा रहे हैं जिनके ऑलरेडी बोरों के बोरों घर में और वो बेचने चले हुए हैं, ठीक है ना, सो दिस इज नॉट एक्चुअली द प्रॉब्लम, ठीक है, आपको एक्चुअली आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि एक्चुअली क्या प्रॉब्लम थी, ठीक है, गिविंग जॉब्स एंड टास्क टू द पीपल, हो सकता है आप छोटे किसी के पास जॉब नहीं है तो आप थोड़ा कोशिश करो किसी को कह के उसको जॉब दिलवा दो, बड़ी नहीं है तो छोटी दिलवा दो ताकि उसके घर में इनकम आए तो अपने बच्चों का ख्याल रख पाए, अपना लिविंग सिस्टम इम्प्रूव कर पाए, थोड़ी भी रेगुलर इनकम आएगी देन ही और शी कैन इम्प्रूव देयर लिविंग, व्हाट यू आर डूइंग उसके रिजल्ट्स आपको देखने हैं, सच में हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है, और वो न्यू बिहेवियर में आ गया है या नहीं है, इम्प्लीमेंट हुआ या नहीं है, कितने परसेंट हुआ है, ठीक है ना, उसके रिजल्ट्स आपको एनालिसिस करना पड़ेगा।
ठीक है, तो वो जब आप एनालिसिस करेंगे वो करने के बाद आपको पता चलेगा कि हाँ ये इतना हुआ है या इतना हुआ है, इतनी देर तक इसका ये काम है और इसका इतनी प्रोग्रेस हुई है, वो जॉब कर रहा था, वो ऐसे नहीं है कि अब वो बंदा जॉब कर रहा है तो फिर वेस्टेज ऑफ मनी में जाए, बच्चों का ख्याल ही ना रखे। ठीक है, तो बच्चों का ख्याल रखना भी जरूरी है, बिकॉज फॉर दैट अब फीमेल का ख्याल नहीं रखा जा रहा है, बच्चों की है सैनिटाइजेशन का ख्याल नहीं रखा जा रहा है। ठीक है, तो उस तरह से चीजें हो सकता है, जब तक जॉब ना मिले देन फॉर दैट टाइम यू कैन आप उसको प्रोवाइड करा सकते हैं चीजें। ठीक है, अगर आप प्रोवाइड करवाएंगे तो हो सकता है वो तब तक जब तक किसी के पास जॉब नहीं है, यू विल वर्क टिल दैट टाइम जब तक किसी के पास जॉब होगी। ठीक है, जब जॉब होगी ओनली देन यू विल वर्क, सो उसके बाद फिर ठीक है। अब विद दिस आई विल फिनिश इट हियर। ठीक है, टुमारो आई विल स्टार्ट विद अ न्यू चैप्टर एंड उसके साथ एक और रिलेटेड चैप्टर होगा, बिकॉज दिस इज आल्सो, प्लीज ट्राई टू रीड दैट, ताकि कम्युनिटी, बिकॉज दिस इज द थर्ड डिवीजन एंड उसमें आपकी कम्युनिटी का डिस्कस हो रहा है, जब ज्यादा लोगों के ऊपर और ज्यादा लोगों की प्रॉब्लम होती है। टुमारो विल डिस्कस अबाउट द कम्युनिटी न्यूट्रिशन एंड हेल्थ के ऊपर क्या होता है। आज तो हमने कॉमन एग्जाम्पल की कम्युनिटी को अंडरस्टैंड करने की कोशिश की है कि कम्युनिटी क्या होती है, स्मॉलर ग्रुप से टू द लार्जर ग्रुप, से स्मॉलर ग्रुप में कैसी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, आ सकती हैं, बिकॉज इफ यू वांट टू स्टडी अबाउट द कम्युनिटी हेल्थ न्यूट्रिशन एंड अदर थिंग्स देन टू अंडरस्टैंड द कम्युनिटी इज द प्री रिक्विजिट। ओके, प्री रिक्विजिट का मतलब कि अगर आप अंडरस्टैंड ही नहीं करें कम्युनिटी है क्या, उसकी डेफिनेशन क्या है, उसमें कैसी सी प्रॉब्लम्स आती हैं, लोगों में क्या प्रॉब्लम आती है, इमोशनल, मेंटल, फिजिकल, और किस तरह की प्रॉब्लम, साथ में रहते हैं तो क्या, लोनलीनेस से क्या होता है, ग्रुप में रहना क्यों जरूरी है, कॉपरेशन क्यों जरूरी है, एंड कॉमन इंटरेस्ट क्यों जरूरी है लोगों के। सो विद दिस विल लर्न अबाउट दीज थिंग्स एंड टुमारो विल स्टार्ट विद द कम्युनिटी में क्या है कि जो चीजें आती हैं कि फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ या सोशल स्पिरिचुअल हेल्थ एंड ऑल। ओके, ये सारी चीजें टुमारो विल स्टार्ट। ठीक है, ओके, विद दिस आई विल स्टॉप इट हियर बिकॉज दिस चैप्टर इज फिनिश्ड नाउ। एनी क्वेरीज? एनी यदि किसी लर्नर्स की कोई क्वेरी है तो वो भी अपना प्रश्न रख सकता है। थैंक यू विक्रम जी, डॉक्टर विक्रम, थैंक यू। एक्सक्यूज मी मैम। हाँ जी मैम, वो सर आपने बताया था कि हमें एमएस वर्ड में देना है, तो मेरे पास तो हिंदी मीडियम है मैम, ओके। तो हैंड रिटन दे सकते हैं या पीडीएफ? देखो वो कोई बात नहीं, मैं आपको बताती हूँ कि देखो आपको जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है ना वो तो आपको टाइप डी देनी पड़ेगी ना, आप मुझे दे देंगे मैं करेक्ट कर दूंगी, बट फिर चलो ठीक है आप मुझे हिंदी में टाइपिंग वाली दे दीजिए ताकि मैं अगर उसको कर देती हूँ फाइनलाइज, देन आफ्टर ऑल तो आपको टाइप डी ही चाहिएगी, फिर आपको हिंदी टाइपिंग वाला बंदा कोई ना कोई चाहिए होगा। ठीक है, जो फाइनल प्रेजेंटेशन है, प्रोजेक्ट है, वो तो आप हैंड रिटन नहीं चाहेगी, आप एक बात देखिए, आप मुझे दे देंगे तो मैं करेक्ट कर दूंगी, वो कोई बात नहीं है, पर आप हिंदी मीडियम वाले ऐसा कर सकते हैं कि आप लिख के दे दीजिए, लिख के मुझे भेजिए, फिर मैं पढ़ के उसको करेक्ट करती हूँ, फिर जब फाइनल हो जाएगा देन यू हैव टू नीड टू गेट इट टाइप्ड इन हिंदी आल्सो। तो वो टाइप हो जाता है मैम एमएस वर्ड में? हिंदी तो आई डोंट नो, मैंने मुझे पता नहीं है, हिंदी का कहीं ना कहीं से तो होता ही होगा, यू नीड टू टेक हेल्प फ्रॉम एनीबडी, क्योंकि वो दीप्ति तो हो जाता है वहां पे। हाँ मैं थोड़ा सा वो करना चाहूंगा, दीप्ति अगर आप चाहें तो उसमें वर्ड में टाइप कर सकते हैं। दो तरीके हैं वर्ड में टाइप करने के लिए, वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो है कि आप फॉन्ट सेलेक्ट करके तब आप अपने वहां पे हिंदी में लिख लें, और एक तरीका है कि आप अपनी गूगल की जो आपकी ईमेल आईडी होगी वहां पे लिख सकते हैं, इंग्लिश में लिखेंगे वो हिंदी में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है सर, तो उस वाले टेक्स्ट को फिर आप अपने पेस्ट कर दें गूगल में, इसमें वर्ड में ले जाके, तो फिर वो रीडेबल रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। आई मीन देयर इज अ ट्रांसलेटर, ट्रांसलेटर इज देयर, आई मीन यू कैन टाइप, यस मैम, ट्रांसलेटर भी है मैम। हाँ, ट्रांसलेटर में जाके वो थोड़ा थोड़ा कंबरसम रहेगा आपको टाइपिंग में, बट देयर इज नो अदर ऑप्शन, अगर आपका हिंदी मीडियम, वी आर देयर टू हेल्प यू, ऐसी कुछ बात नहीं है, मैं चेक कर और दूंगी। इसमें सबसे अगर आसान तरीका एक और करना हो,
आप अपने व्हाट्सएप के ऊपर पहले हिंदी का पहले अपने आप में फोन डाल लें अपने मोबाइल में, और व्हाट्सएप पे जाके जो आप मैसेज टाइप करते हैं वहां पे जाके मुंह से बोल के आप अपने पूरे हिंदी सर, पूरा हिंदी को वहां पे लिख सकते हो, और उसको लिखने के बाद उसी सारे के सारे टेक्स्ट को आप अपनी ईमेल आईडी पे भेज सकते हो। हेलो हेलो, हाँ जी, आप उसमें देनी है ना इन्फॉर्मेशन, आपका प्रोजेक्ट काउंसलर एंड हर डेजिग्नेशन, तो आपका डेजिग्नेशन हाँ जी हाँ जी मैम, अभी एक बार फाइनल हो जाए। यस, माय डेजिग्नेशन इज आई एम एच हेड ऑफ द डिपार्टमेंट एंड एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ अप्लाइड हेल्थ साइंसेज चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। बाकी इग्नो की काउंसलर हैं, रजिस्टर्ड काउंसलर हैं, वो है आपका। बस अभी आप एक बार लिखिए, आपका कंप्लीट हो जाए, ओनली देन आई विल चेक, आई विल फिल इट टू दैट माय इंफॉर्मेशन। व्हेन आपका मैम डायबिटीज पे लिखने वाली हूं, तो मैं आपको कंप्लीट पूरा 30 पेजेस ही लिखने हैं या कम भी दे सकते हैं? क्या 30 पेजेस? नो, वो तो बहुत ज्यादा हो जाएंगे, बहुत ज्यादा पेजेस चाहिए, 30 तो बहुत कम है। 30 में क्या लिख रहे हो आप? नहीं, अभी शुरू किया मैंने डायबिटीज चूज किया है एज अ। देखो आपके जब जो 30 पेजेस बोले हैं ना, पेज लिमिट कोई नहीं है आपका, हो सकता है 10, 5, 7, 8, 9 पेजेस पे तो आपकी इंट्रोडक्शन आ जाए, ठीक है, उसके बाद एक पे आपका हाइपोथेसिस एंड ऑब्जेक्टिव्स आएंगे, और 2, 4, 5 पेजेस पे आपका रिजल्ट वो आएगा, मटेरियल एंड मेथड्स आ जाएगा। फिर आपका 25-30 पेजों पे तो सिर्फ मुझे लगता है डायबिटीज का कितना लिटरेचर अवेलेबल है, रिव्यू करने बैठेंगे तो इस पे बहुत लिटरेचर होगा। फिर उसके बाद रिजल्ट एंड डिस्कशन होगा, फिर उसके बाद बिब्लियोग्राफी होगी, फिर स्टार्टिंग के इंट्रोडक्शन के पेजेस होंगे, चाहे आप रिपोर्ट या थीसिस की फॉर्म किसी भी फॉर्म में, तो आप पेजेस पे मत कंसंट्रेट कीजिए, पेजेस का कोई नंबर लिमिटेड नहीं है, 100, 200, 150, ठीक है ना, 100 पेजेस से कम मत कीजिए, इट विल बी अ गुड रिपोर्ट। आप कहीं भी फॉर मैं आपको वैसे पर्सनल कह रही हूँ, इफ यू राइट इन अ गुड वे ना, तो जब आप कहीं भी प्रेजेंट करके वो थीसिस आपका लेके जाएंगे, दिस इज द डीएनएचसी का थीसिस या रिपोर्ट, व्हाट एवर यू आप कहेंगे, थीसिस वर्ड इज अ गुड वर्ड, ठीक है, जब आप कहीं जाएंगे ना, तो पहले इंप्रेशन अच्छा होता है, जो आपने काम किया है आपका काम बोलता है एक्चुअली, अदरवाइज बाकी तो 3 सेक्शंस में क्या है, पेपर देंगे, असाइनमेंट सबमिट की, नंबर लग गए। यही तो एक है जिसमें आप अपनी क्रिएटिविटी एंड दिखा सकते हैं, ठीक है, एक अलग से रिप्रेजेंट करेंगे, उसका अच्छा सा टाइटल बनाइए, मतलब मैं तो यही सजेस्ट करूंगी हमेशा, एंड आई एम देयर ओनली, ठीक है, ठीक है, कहीं भी जाओ तो अपने आपको अच्छा प्रेजेंट करने में कोई वो नहीं है, आप एवरीबॉडी नीड्स अ गुड प्रेजेंटेशन, अगर कहीं आपको काम करना ही है इसके बेसिस पे भी आप जाइए तो इट विल लुक गुड, ठीक है मैम, थैंक यू। एनी टाइम, आपको मैंने नंबर और ईमेल आईडी दिया था, एनीबॉडी, कल एक दो ने मुझे भेजा, मैंने रिवर्ट बैक भी किया है। अच्छा ठीक है मैम, आपको प्रोजेक्ट सबमिट किए हैं स्टूडेंट्स ने? सिनॉप्सिस, पहले आप सिनॉप्सिस बनाइए, उसमें आप थोड़ी सी इंट्रोडक्शन, उसमें अपना टाइटल, उसमें थोड़े से ऑब्जेक्टिव्स बनाइए, और जो मेथोडोलॉजी आप फॉलो करेंगे कि इसके लिए क्या है वो आप बनाइए, इतना सा, वो भी तो सबमिट करना है ना पहले। हाँ जी हाँ जी, पहले वही करना है। हाँ जी हाँ, सिनॉप्सिस बनाइए, उसमें वही होता है कि हम अपना प्लान ही तो सबमिट करते हैं, ठीक है, ठीक है, वो मुझे फिजिबल लगेगा, एक बार सिनॉप्सिस हमारा चला गया, देन वी विल स्टार्ट वर्किंग ऑन दैट, ठीक है मैम, ठीक। हेलो, गुड इवनिंग मैम। हाँ जी, गुड इवनिंग मैम, कैन वी हैव योर नंबर प्लीज, इफ यू हैव एनी क्वेरीज रिगार्डिंग आवर रिपोर्ट, सो वी कैन टॉक टू यू मैम। मैम कैन योर मोबाइल नंबर प्लीज? मेरा आवाज बहुत स्लो, मेरा नंबर मैंने कल दिया था, आप अभी भी नोट कीजिए, आपकी आवाज बहुत स्लो है, आप लिखिए नंबर 8427। एक मिनट मैम, आपकी आवाज बहुत स्लो आ रही है मुझे, 8427391122। सॉरी मैम, आई डोंट हैव पेन, जस्ट अ मोमेंट मैम, आपकी आवाज मुझे एट फोर। हाँ जी ठीक है, ये This is my number. Always you can message on me WhatsApp. Hello ma'am. WhatsApp पे कुछ भी नहीं लिख के पूछिए. कल तो synopsis भी आ गया था WhatsApp पे. I don't have any problem. विनय, विनय आप चैट बॉक्स में देखेंगे वहाँ पे नंबर उपलब्ध है. Okay, thank you so much. It's okay. Thank you ma'am. Thank you जी सर. Okay sir. Excuse me.